हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो रेसिपीज़ ना मैं आप लोगों के साथ हमेशा ही शेयर करती हूँ और करती भी रहूँगी इंशाल्लाह। लेकिन आज मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को अपना न्यू डीप फ्रायर दिखाया जाए। तो क्यों, कैसा लगा आप लोगों को, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मुझे तो बहुत बहुत खुशी है। तो मैंने जैसे डीप फ्रायर आया ना घर पे, तो मैंने सोचा क्यों ना बर्गर बना लिया जाए। तो उसके लिए ना मैंने आलू की टिक्कियाँ तो आपने मेरी पिछली वीडियो में देख ही रखी होंगी, और अगर नहीं देखे तो प्लीज़ जाके ज़रूर देखिएगा आप मेरी बर्गर रेसिपी को। तो मैंने वो ना फ्रीज़ करके रख रखे थे। तो उन्हीं आलू की टिक्की को मैंने निकाला और उसके अंदर फ्रायर में ना फ्राई किया। तो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही ज़बरदस्त बनी है, बिल्कुल जैसे हम मैकडी में वगैरह में खाते हैं ना, बिल्कुल सेम वैसी ही बनी। लग ही नहीं रहा था हमने घर में तैयार किए। अच्छा, उसके बाद ना मैंने बर्गर बन्स को लिया, उन्हें ग्रिल किया, उसके ऊपर लेटस रखा। लेटस ना हो तो परेशान होने की कोई बात नहीं है, स्किप कर दीजिए या फिर पत्ता गोभी रख लीजिए। लेकिन हम बाज़ार जैसा बना रहे हैं, बिल्कुल मार्केट जैसा। तो मैंने इसमें लेटस, प्याज, टमाटर और अपनी क्रिस्पी आलू की टिक्की रखी। और ये देखिए कितना खूबसूरत सा हमारा ये बर्गर तैयार है। बर्गर, सॉस, टिक्की, सारी रेसिपीज़ आपको मेरी वीडियो में मिल जाएंगी जो मैंने पहले अपलोड की हुई है। अच्छा जी, अब इसी बर्गर को थोड़ा और फैंसी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया ना, बर्गर उसी तरीके से मैंने लेटस, प्याज, टमाटर और एक टिक्की रखी। अब क्या डबल टिक्की खाने का मन था, तो मैंने इस पर एक और टिक्की लगा दी। केचप और बर्गर सॉस भर भर के लगाई। घर पे बनाने का यही एक फ़ायदा है। तो आप भी खुश रहिए, बनाइए। वीडियो का ज़रा भी पसंद आई हो ना, और मेरा फ्रायर आपको ज़रा भी पसंद आए, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अमेजिंग सी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत बहुत सारा ख्याल रखें। टेक केयर, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।